Hello everyone, welcome back to our YouTube channel Alisha Maths Classes. So today I have taken the topic of class 10, 11th, chapter number 10, Straight Lines. In our previous video, I have discussed regarding the introduction of this chapter, regarding the coordinate geometry and the slope of lines, how to find out the slope of the lines when angle is given and when the line is passing through the two points, then in different situation, how to find out the slope of line. Further that, I have also discussed what is the relationship between the slope of a line when the lines are parallel and when lines are perpendicular. So those students who have not watched that video, please watch that video. Firstly, the description is given in the I link. You can just click over there and you can see the video first. Because if you are not able to understand the introduction part, you are not able to solve this exercise. So without wasting the time, let's start now. Friends, let's see now question number 1. Draw a quadrilateral in the Cartesian plane whose vertices are minus 4, 5, 0, 7, 5, minus 5, minus 4, minus 2. So first of all, see the first part. We have to draw a quadrilateral whose four vertices are given in the Cartesian plane. That means you have to draw in a graph. As I have drawn here, by taking the equal distance, you can use your graph paper for that. Equal divisions are given in the graph paper. So I have made a Cartesian plane here. This is your x-axis and this is our y-axis. So let's plot the point. This you have understood in class 9th, how to plot a point. So just taking the first point, that is minus 4, 5. That means the value of x is minus 4 and the value of y is 5. Now x is negative and y is positive, so this is the point minus 4 and 5. Just taking the approximate value, this is the point. You can just rub because I am not having the graph, so I am just using approximation. This is the point minus 4, 5. The next point is 0, 7. That means the value of x is 0 and the value of y is 7. So this is my point 0, 7. The next point is 5, minus 5. That means the value of x is 5 whereas the value of y is minus 5. We can just move on. This is the point 5, minus 5. In front of this minus 5 and in front of x axis, this is point 5, minus 5. And the last point is minus 4, minus 2. So minus 4 is this one x-axis and the front of y-axis, minus 2 is here. So this is point minus 4, minus 2. Now just join the points by using a scale. So you can use a scale. I am not having scale, so I have just used a rough line. You have to draw by using a scale. So this is the quadrilateral. Let us name the points A, B, C, D. So this is point minus 4, 5. Now this is the point A. Let us suppose this is point B, this is point C, and this is point D. Now this is the required quadrilateral. Now we have to find out the area of this quadrilateral also. So please see the quadrilateral. How can we find out the area? Now you know that we are not having any formula for the area of quadrilateral. But we can do one thing. You can join any two vertex to form a diagonal of this quadrilateral. Either you can join A to C or you can join B to D. Ya to aap B ko D se join kar dijiye ya A ko D ko join kar doge. To aapka jo pura quadrilateral hai, wo actual mein two triangles mein divide ho jayega. So you can take any one. I have just doing like this. So I have joined this. Now you can clearly see that this quadrilateral is divided into two parts and each part is a triangle. And you know that how to find out the area of a triangle by using shortcut method. I have told you in the previous video. So by using that shortcut method, let us see the triangle. So area of triangle ADC
is given by, see, let us see, write down the points A, D, C. A is minus 4, 5. D is minus 4, minus 2. And C is 5, minus 5. Now, area of triangle ADC is given by the formula half into mod value. कैसे बताया था मैंने? So, let us remind that x1, y1 order में लिखना है आपने. Minus 4, 5. Then, minus 4, minus 2. Then, 5, minus 5. Then, again, minus 4, 5. So, ये क्या ट्रिक थी मेरी? x1, y1, x2, y2, x3, y3 और फिर से x1, y1. तो यहाँ पे आपने ये ध्यान रखना है, x1 y1 से स्टार्ट किया है तो x1 y1 पे ही कंप्लीट होगा. अब आपको कुछ भी नहीं करना, जस्ट डू द क्रॉस मल्टीप्लीकेशन. सो 1 बाय 2 इंटू मॉड वैल्यू. अब ब्रैकेट में क्या करना है, मैंने आपको बताया था, जो इस साइड से बट हॉरिजॉन्टली मल्टीप्लाई हो रहे हैं उन सबको ऐड करना है. सो माइनस 4 इंटू माइनस 2 8, प्लस माइनस 4 इंटू माइनस 5 20, प्लस 5 इंटू 5 25. बीच में क्या आना है? माइनस. अब इस साइड हम डायगनली चलेंगे, माइनस 4 इंटू 5 माइनस 20, प्लस, वैसे बीच में प्लस आता है बट प्लस माइनस हमारा माइनस हो जाएगा. 5 इंटू माइनस 2 इज गोइंग टू बी माइनस 10, तो प्लस माइनस क्या हो जाएगा? माइनस 10. और सेम लास्ट में प्लस, माइनस 4 इंटू माइनस 5 इज गोइंग टू बी 20. सो ये मॉड वैल्यू यहाँ पे मेरा ये इसके पर आ रहा है ताकि आपको समझ आ जाए. इसको मैंने यहां से हटा दिया है. ये मॉड में इसलिए लिया है बिकॉज आई टोल्ड यू दैट एरिया कैन नॉट बी नेगेटिव. बस आप इसको सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा हाफ इंटू मॉड वैल्यू ऑफ 20 प्लस 25 इज गोइंग टू बी 45, 45 प्लस 8 इज गोइंग टू बी 53 माइनस. माइनस 20 प्लस 20 विल बी कैंसल्ड. माइनस माइनस क्या हो जाएगा? प्लस. सो 53 प्लस 10 इज गोइंग टू बी 63. सो आंसर आ जाएगा 63 अपॉन 2 स्क्वायर यूनिट्स बिकॉज एरिया इज ऑलवेज इन स्क्वायर यूनिट्स. जो एरिया होता है हमेशा स्क्वायर यूनिट्स में होता है. अगर हमें सेंटीमीटर दिया तो वी विल राइट डाउन सेंटीमीटर स्क्वायर. अगर मीटर दिया तो वी राइट डाउन मीटर स्क्वायर. बट इफ यूनिट्स आर नॉट मेंशन देन वी राइट स्क्वायर यूनिट्स. ओके, सो दिस मीन्स वी हैव फाइंड आउट द एरिया ऑफ दिस एबीसी ट्रायंगल. अब कौन सा ट्रायंगल बच गया हमारा? एबीसी. तो अब हम एबीसी का ट्रायंगल का फाइंड आउट करेंगे सेम इसी मेथड से. तो हम पहले लिख लेते हैं ए. ए कोऑर्डिनेट है मेरा माइनस 4, 5. यहां पे लिख लेते हैं ए कोऑर्डिनेट है मेरा माइनस 4, 5. बी कोऑर्डिनेट है मेरा 0, 7. और सी कोऑर्डिनेट है मेरा 5, माइनस 5. तो अब हम इसको फिर से इसी शॉर्टकट मेथड से अप्लाई करते हैं. तो एरिया ऑफ ट्रायंगल एबीसी इज इक्वल टू हाफ इनटू मॉड वैल्यू ऑफ, चलिए स्टार्ट करते हैं, दिस इज आवर एक्स वन वाई वन, दिस इज आवर एक्स टू वाई टू, दिस इज आवर एक्स थ्री वाई थ्री एंड अगेन एक्स वन वाई वन. बस कर दीजिए क्रॉस मल्टीप्लाई और आगे आपका आंसर. तो इस तरह आप देख सकते हैं, आपको कोई भी फॉर्मूला लर्न करने की जरूरत नहीं. हालांकि आपने एक फॉर्मूला पढ़ा हुआ है टेंथ क्लास में, हाफ इंटू एक्स वन इंटू वाई वन वाई टू वाई टू वाई थ्री माइनस वाई थ्री वाई टू. तो ये तरह के फॉर्मूला आपने काफी बड़ा पढ़ा हुआ है टेंथ क्लास में एरिया ऑफ ट्राइंगल को फाइंड आउट करने के लिए. तो इसमें कोई भी फॉर्मूला लगाने की जरूरत नहीं है, आप डायरेक्ट कर सकते हैं. सो माइनस 4 इंटू 7 इज गोइंग टू बी माइनस 28. 0 into something, no need to write on it, is going to be 0. Then 5 into 5 is 25. Then middle में आएगा minus. अब हम इस साइड से हमने कर लिया है सारा कुछ मल्टीप्लीकेशन. अब हम इस साइड से हम डायगनली मल्टीप्लाई करेंगे. सो 0 into 5 is going to be 0, no need to write down. 5 into 7 is going to be 35. And minus 4 into minus 5 is going to be 20. So ये आ जाएगा 20, plus में आएगा. सो ये हमारा सॉल्व करके आ चुका है हाफ इंटू माइनस 28 प्लस 25 क्या आ जाएगा? माइनस 3. और 35 प्लस 20 कितना हो जाएगा? 55.
सो सबको पता है नेक्स्ट स्टेप में -55 -3 माइनस माइनस क्या होता है प्लस, बट साइन आपका हमेशा ग्रेटर नंबर का -58 आ जाएगा। -58 की मॉड वैल्यू क्या हो जाएगी 58, और 58 अपॉन 2 कितना आ जाएगा हमारा आंसर 29 स्क्वायर यूनिट्स। तो हमारा इस तरह से दोनों ट्रायंगल का एरिया फाइंड आउट हो चुका है, इसका आ चुका है 63/2 और इसका आ चुका है 29। तो एरिया ऑफ क्वाड्रिलेटरल को फाइंड आउट करने के लिए हम क्या करेंगे, इन दोनों को ऐड करेंगे। तो यहां से बस फाइनल हमारा आंसर आ चुका है, एरिया ऑफ क्वाड्रिलेटरल एबीसीडी इज इक्वल टू एरिया ऑफ दिस ट्रायंगल एडीसी, दैट मीन 63/2 प्लस 29। 63/2 अगर आप डिवाइड करते हो तो ये आपका आएगा 31.5 प्लस 29 ऐड करोगे दोनों कितना आंसर आ जाएगा 9+1 इज गोइंग टू बी 10, 60.5 स्क्वायर यूनिट्स। सो दिस इज आवर फाइनल आंसर। टू फाइंड आउट द एरिया ऑफ द क्वाड्रिलेटरल वी हैव जस्ट डिवाइडेड द क्वाड्रिलेटरल इनटू टू पार्ट्स, दोनों ट्रायंगल का हमने एरिया फाइंड आउट कर लिया, दोनों को ऐड कर दिया है, तो हमारा फाइनल आंसर आ चुका है 60.5। प्लीज नोट डाउन फ्रेंड्स, लेट्स सी योर क्वेश्चन नंबर टू। द क्वेश्चन नंबर टू इज द बेस ऑफ एन इक्विलेटरल ट्रायंगल विथ साइड 2a लाइज अलोंग द वाई एक्सिस सच दैट द मिड पॉइंट ऑफ द बेस ऑफ इट ट्रायंगल इज एट ओरिजिन, फाइंड द वर्टिसेस ऑफ द ट्रायंगल। फर्स्ट ऑफ ऑल ट्राई टू अंडरस्टैंड द क्वेश्चन। द बेस ऑफ एन इक्विलेटरल ट्राइंगल, एक इक्विलेटरल ट्राइंगल का जो बेस है, सबसे पहले इक्विलेटरल ट्राइंगल, द नेम सजेस्ट इटसेल्फ इक्विलेटरल, दैट मीन्स अ ट्राइंगल हुज ऑल साइड्स आर इक्वल, जिसकी तीनों साइड बराबर हो ट्राइंगल की, उसको हम बोलते हैं इक्विलेटरल ट्राइंगल। तो हमें इक्विलेटरल ट्राइंगल का जो बेस है उसके बारे में क्या बताया हुआ है, और उस ट्राइंगल की जो तीनों साइड्स है उसकी मेजरमेंट 2a है। द बेस लाइज अलॉन्ग द वाई एक्सिस, सबको पता है ये वाई एक्सिस है, सो आई हैव जस्ट मेड अ रफ स्केच हियर, दिस इज द वाई एक्सिस, और ये ट्राइंगल का ए बी बेस है, ये बेस जो है वो हमारा वाई एक्सिस के अलॉन्ग लाई कर रहा है। सो ये मेरा वाई एक्सिस पे लाई कर रहा है, कहने का मतलब ये है। तो या तो ट्राइंगल मेरा ऐसा बन सकता है या फिर इधर भी बन सकता है, तो भी हमारा बेस क्या रहेगा, वाई एक्सिस के अलॉन्ग ही रहेगा। तो मैं एक रफली सा ऐसा बना देती हूँ, मुझे पता नहीं है एग्जैक्टली कि ये इस साइड है या इस साइड है, तो इट कैन बी दिस ऑल्सो, इसको मैं डी पॉइंट ले लेती हूँ, दोनों में से कोई भी हो सकता है, आई डोंट नो अबाउट कि विच वन इज दैट। तो यहाँ पे जो हमें ये बोला हुआ है, जो बेस है सच दैट मिड पॉइंट ऑफ द बेस, जो इस बेस का जो मिड पॉइंट है, मिड पॉइंट मतलब ऐसा पॉइंट जो पूरी लाइन को हाफ में डिवाइड कर दे, तो ये पूरा लाइन हाफ में डिवाइड हो चुका है, एक्चुअल में ओ ए ओ बी के इक्वल है। तो यहाँ पे जो हमारा मिड पॉइंट है वो ओरिजिन पे है, ओरिजिन कौन सा होता है, ये पॉइंट जहाँ पे एक्स और वाई की वैल्यू क्या होती है 0, और जहाँ पे हमारी एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस मीट करती है, दैट पॉइंट इज नोन टू बी ओरिजिन। तो हमें पूछा है कि ट्रायंगल के वर्टिसेस क्या होंगे, मतलब ए वर्टेक्स क्या होगा, सी क्या होगा, बी क्या होगा। अब इतना तो ऑफकोर्स डेफिनेटली सबको पता है कि अगर ये ए और बी वाई एक्सिस पर लाई कर रहे हैं तो एक्स कोऑर्डिनेट तो इनका 0 होने ही वाला है, क्योंकि y एक्सिस पे x कोऑर्डिनेट क्या होता है 0। देन अगेन c पॉइंट हमारा x एक्सिस पे लाई कर रहा है, तो यहाँ पे y कोऑर्डिनेट 0 हो जाएगा। तो हमें सिर्फ यहाँ पे एक्चुअल में ये चीज़ ध्यान रखनी है। तो चलिए देखते हैं, यहाँ पे ए बी इज़ द बेस, सॉल्यूशन करते हैं। ए बी इज़ द बेस विच लाइज ऑन y एक्सिस, ये y एक्सिस पे लाई कर रहा है, और आपको पता है कि यहाँ पे जो ओरिजिन है वो एक्चुअल में ए बी का मिड पॉइंट है। अगर मिड पॉइंट है तो मैं ऐसा बोल सकती हूँ ओ ए की लेंथ ओ बी के इक्वल है, डेफिनेटली मिड पॉइंट का यही काम होता है। मिड पॉइंट क्या करता है, पूरी लाइन को दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर देता है, तभी मिडल पॉइंट उसको बोलते हैं। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं ओ इज मिड पॉइंट ऑफ ए बी, ओ इज मिड पॉइंट ऑफ ए बी, तो यहाँ से ओ ए किसके इक्वल है, ओ बी के, और यहाँ पे आपको पूरा पता है कि ये पूरी लेंथ 2a के इक्वल है। अगर ये 2a है और ये इसका मिड पॉइंट है, तो इट मीन्स ये डिस्टेंस भी कितना होगा a, और ये डिस्टेंस भी कितना होगा a, तभी तो पूरा ऐड करके कितना हो जाएगा 2a। हमें ट्राइंगल में क्या दे रखा है, साइड इसकी 2a दे रखी है, दैट मीन्स ए बी लेंथ क्या यहाँ पे
ए बी हम यहाँ लिख लेते हैं, ऑल्सो ए बी जो है हमारी ये 2a दे रखा है। अगर बच्चे ये 2a है तो ओ ए और ओ बी दोनों किसके इक्वल हो जाएंगे, ए यूनिट्स हो जाएगा। अगर ए यूनिट्स हो जाएगा तो आपका डेफिनेटली ए और बी कोऑर्डिनेट आ गया, क्योंकि ए कोऑर्डिनेट पॉजिटिव वाई एक्सिस पे है तो ये क्या हो जाएगा 0a, और बी कोऑर्डिनेट नेगेटिव वाई एक्सिस पे तो ये क्या हो जाएगा 0-a। क्लियर सबको, ये डिस्टेंस ए, ये डिस्टेंस ए, टोटल यूनिट्स 2a, और ये क्योंकि पॉजिटिव वाई एक्सिस पे लाई कर रहा है इसलिए वाई कोऑर्डिनेट पॉजिटिव होगा, यहाँ पे नेगेटिव वाई एक्सिस पे लाई कर रहा है तो यहाँ पे वाई कोऑर्डिनेट क्या होगा, नेगेटिव होगा। तो हमने दो कोऑर्डिनेट्स जो है इस ट्राइंगल के फाइंड आउट कर लिए हैं। सो विल जस्ट राइट डाउन हेयर, देयरफोर कोऑर्डिनेट ऑफ ए विल बी 0a and coordinate of b will be 0-a. Now the only coordinate or only vertex that is left is only point c. So what to think about c? देखिए इसको कैसे करेंगे, आपको पता है कि ये हमारा 90 डिग्री का एंगल है, क्लियर, ये 90 डिग्री का एंगल है। तो ओ ए सी हमारा कैसा ट्राइंगल है, राइट एंगल ट्राइंगल है, एंड यू नो दैट इन राइट एंगल ट्राइंगल व्हाट आई कैन अप्लाई पाइथागोरस थ्योरम। लेकिन इसको हमारी क्या जरूरत पड़ गई पाइथागोरस थ्योरम यूज़ करने के लिए, तो बच्चे आपको पता है इस ट्राइंगल में ये लेंथ दे रखी है, ये लेंथ दे रखी है, तो ये लेंथ अगर हमारे पास ये लेंथ आ गई तो दैट मीन्स हमारे पास एक्स डिस्टेंस आ गया, अगर एक्स डिस्टेंस आ गया तो वही क्या हो जाएगा इसका x कोऑर्डिनेट, यस दैट्स द आंसर। सो करते हैं इसको, ट्राइंगल ए ओ सी जो है हमारा ये राइट ट्राइंगल है। सो राइट ट्राइंगल में हमारा पाइथागोरस थ्योरम क्या कहती है, 90 डिग्री के अपोजिट साइड क्या होती है, हाइपोटेन्यूज। सो हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर इज इक्वल टू बेस स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर स्क्वायर। सो दैट मीन्स ए सी का स्क्वायर इज इक्वल टू ओ सी स्क्वायर प्लस ओ ए स्क्वायर, यहाँ पे लिख सकते हो बाय पाइथागोरस थ्योरम एच स्क्वायर इज इक्वल टू बी स्क्वायर प्लस पी स्क्वायर। सबको पता है, तो छोटे क्लासेस से करते हुए आ रहे हो आप। तो ए सी की वैल्यू हमारे पास कितनी है, 2a का स्क्वायर इज इक्वल टू, व्हाट इज द लेंथ ऑफ ओ सी, आई डोंट नो, व्हाट इज द लेंथ ऑफ ओ ए, इट इज ए, सो दैट मीन्स ये ए स्क्वायर आ जाएगा। नाउ व्हाट इज द स्क्वायर ऑफ 2, इट इज 4, व्हाट इज द स्क्वायर ऑफ ए, इट इज ए स्क्वायर, और ये वो जो ए स्क्वायर है ये यहाँ पे पॉजिटिव है, व्हेन वी विल शिफ्ट इट टू द लेफ्ट हैंड साइड इट विल बिकम नेगेटिव। सो 4a स्क्वायर में से a स्क्वायर सब्ट्रैक्ट हुआ, इट इज गोइंग टू बी 3a स्क्वायर इज इक्वल टू ओ सी, स्क्वायर यहाँ से रिमूव होगी तो क्या आ जाएगा स्क्वायर रूट। सो स्क्वायर रूट ऑफ 3a स्क्वायर इज गोइंग टू बी प्लस माइनस रूट 3a। सबको पता है स्क्वायर रूट रिमूव होती है तो हमारा प्लस माइनस का साइन आता है, प्लस माइनस स्क्वायर रूट 3 में आ जाएगा, a स्क्वायर से स्क्वायर रूट कैंसिल हो जाएगी और a सिंपल आ जाएगा। ये प्लस माइनस साइन हमने क्यों लगाया है, एक्चुअल में OC डिस्टेंस है, डिस्टेंस तो हमेशा पॉजिटिव होता है, लेकिन यहाँ पे कोऑर्डिनेट हमारा पॉजिटिव भी हो सकता है और नेगेटिव भी हो सकता है, क्योंकि हमें तो बेस के बारे में सिर्फ इतना बोला है कि बेस वाई एक्सिस पे लाई कर रहा है, बट वी आर नॉट श्योर दैट थर्ड वर्टेक्स इज लाइज ऑन द पॉजिटिव एक्स एक्सिस और नेगेटिव एक्स एक्सिस, इसके बारे में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है क्वेश्चन में। तो वैसे तो डिस्टेंस है तो यहाँ पे हमेशा पॉजिटिव ही लेके चलेंगे, लेकिन स्क्वायर रूट आपको पता है प्लस माइनस में वैल्यू देती है, तो यहाँ पे जो थर्ड वर्टेक्स हम लिखेंगे, इट कैन बी इधर रूट 3a,0 और इट कैन बी माइनस रूट 3a,0, या तो ट्राइंगल ADB बनेगा या फिर ट्राइंगल ACB बनेगा। सो थर्ड वर्टेक्स यानी कि हमारा उस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग C क्या बन जाएगा, रूट 3a,0 और इट कैन बी पॉइंट D और वो क्या हो जाएगा माइनस रूट 3a,0।
तो बहुत ही सिंपल है। इस तरह से आपने फाइंड आउट कर लिया इक्विलेटरल ट्रायंगल के ये मिड पॉइंट था, तो ये इक्वल हो गया, ये इक्वल डिस्टेंस हो गया, तो हमारे पास एक्स वाई यूनिट का डिस्टेंस आ गया, तो हमारे पास वाई कोऑर्डिनेट आ गया। बस पॉजिटिव है तो पॉजिटिव रहेगा कोऑर्डिनेट, नेगेटिव है तो नेगेटिव रहेगा। इस साइड से हमने बस पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई करके उसी डिस्टेंस फाइंड आउट कर लिया और उसी डिस्टेंस आपको एक्स कोऑर्डिनेट देगा। प्लीज़ नोट डाउन स्टूडेंट्स, लेट्स सी योर क्वेश्चन नंबर थ्री। द क्वेश्चन नंबर थ्री इज फाइंड द डिस्टेंस बिटवीन पी एक्स वन वाई वन एंड क्यू एक्स टू वाई टू व्हेन फर्स्ट पार्ट इज व्हेन पी क्यू इज पैरेलल टू द वाई एक्सिस एंड द सेकेंड पार्ट इज व्हेन द पी क्यू इज पैरेलल टू द एक्स एक्सिस। सो फर्स्ट ऑफ ऑल ट्राई टू अंडरस्टैंड द क्वेश्चन। यू हैव टू फाइंड आउट द डिस्टेंस, इन दो पॉइंट्स के बीच में डिस्टेंस फाइंड आउट करना है। अब वैसे तो आपको पता है डिस्टेंस फॉर्मूला से आप इस दो पॉइंट के बीच में डिस्टेंस फाइंड आउट कर सकते हो, बट यहाँ पे दो कंडीशंस गिवन है कि एक बार अगर पी क्यू पैरेलल हो जाएगा वाई एक्सिस के और एक बार पी क्यू पैरेलल हो जाएगा हमारा एक्स एक्सिस के। तो यहाँ पे मैंने इसका फिगर बना रखा है, अगर कोई भी लाइन पी क्यू पैरेलल होगी वाई एक्सिस के, ये हमारी वाई एक्सिस है, इसके पैरेलल या तो ऐसे आएगा या फिर ऐसे आएगा, कहीं पे भी आ सकता है, तो मैंने यहाँ बना दिया। आप यहाँ भी बना देंगे तो भी कोई डिफरेंस नहीं आने वाला है क्वेश्चन में। बस यहाँ पे इतना सा कॉन्सेप्ट लगाना है कि जब ये लाइन एक्स एक्सिस को टच करेगी इस पॉइंट पे, तो आपको पता है कि इस पॉइंट पे और इस पॉइंट पे एक्स की वैल्यू सेम होती है। जैसे अगर ये 0.5 है और यहाँ पे x की वैल्यू 4 है और y की वैल्यू यहाँ पे 3 है, तो सॉरी -3 है, तो यहाँ पे -3.5 आएगा और यहाँ पे हमारा क्या आएगा, x की वैल्यू क्या है 5.4 आएगा। तो दोनों केसेस में ये जो x पॉइंट है हमारा सेम होता है। तो ये मैंने आपको जनरल एग्जांपल लेके दिया, आप कोई भी ले सकते हो, चाहे इस साइड पे भी लोगे तो भी आपको पता है कि आपका x कोऑर्डिनेट क्या होगा सेम। तो व्हेन यहाँ पे लिखेंगे when PQ is parallel to y axis, तो हमारा x coordinate सेम हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा, therefore x1 will be equal to x2। तो डिस्टेंस का फॉर्मूला क्या होता है, डिस्टेंस PQ निकालने के लिए हम फॉर्मूला लगाएंगे, डिस्टेंस क्या फॉर्मूला होता है, x2 minus x1 whole square plus y2 minus y1 whole square। सो यहाँ से पी क्यू डिस्टेंस कितना आ जाएगा, बिकॉज एक्स टू इज इक्वल टू एक्स वन, सो यहाँ पे जब हम एक्स टू इज इक्वल टू एक्स वन पुट करेंगे तो इट विल बिकम ज़ीरो। ये ज़ीरो हो जाएगा और ये स्क्वायर से स्क्वायर रूट कैंसिल हो जाएगी, सो पी क्यू की वैल्यू आ जाएगी वाई टू माइनस वाई वन। बट कई बार इसको सॉल्व करने के बाद आपका आंसर नेगेटिव आता है, मीन्स वाई टू कोऑर्डिनेट सपोज अगर बड़ा है और वाई वन छोटा है, तो डेफिनेटली आपका पी क्यू जो आएगा वो नेगेटिव आएगा। बट आपको पता है डिस्टेंस कैन नॉट बी नेगेटिव, सो हम इसको मॉड में रख देंगे। बस मॉड इसलिए लिया हुआ है बिकॉज जस्ट टू टेक द पॉजिटिव वैल्यू, द डिस्टेंस कैन नॉट बी नेगेटिव, इट कैन नॉट बी नेगेटिव, सो वी हैव टेकन अ मॉड टू मेक इट अ पॉजिटिव। इन द सेम वे मूविंग ऑन टू सेकेंड पार्ट, द सेकेंड पार्ट इज पी क्यू इज पैरेलल टू द एक्स एक्सिस। सो अगर पैरेलल होगा एक्स एक्सिस के तो ऐसे जाएगा, या फिर वाई एक्सिस के अलॉन्ग नीचे नेगेटिव वाई एक्सिस के अलॉन्ग ऐसे जाएगा, तो ऊपर हो या नीचे हो। अब आपको पता है ये वाई एक्सिस को जब टच करेगा तो यहाँ पे भी वाई का सेम पॉइंट होगा और यहाँ पे भी वाई का सेम पॉइंट होगा, मीन्स अगर यहाँ पे एक्स की वैल्यू 5 है तो ये भी 5 होगा और ये भी 5 होगा। तो इस केस में जैसे वहाँ पे एक्स वन इज इक्वल टू एक्स टू हो गया था, वैसे ही इस केस में वाई वन किसके इक्वल हो जाएगा, वाई टू के। बिल्कुल सेम है, बस आपको थोड़ा सा कॉन्सेप्ट की क्लैरिटी करनी है कि इस केस में क्या हो जाएगा। तो जब हमारा पी क्यू पैरेलल हो जाएगा एक्स एक्सिस के, तो यहाँ पे आपको पता है y कोऑर्डिनेट सेम हो जाएंगे, तो y1 इज इक्वल टू y2 हो जाएगा। तो यहाँ से अब हम डिस्टेंस फॉर्मूला में PQ की वैल्यू लिख लेते हैं। PQ डिस्टेंस क्या होता है, x2 माइनस x1 होल स्क्वायर प्लस y2 माइनस y1 होल स्क्वायर। सो आपको पता है मैं नेक्स्ट स्टेप में जब इसकी वैल्यू यहाँ पे पुट करूँगी तो ये हमारा ज़ीरो हो जाएगा, तो सिंपली मेरा ये आ जाएगा स्क्वायर रूट ऑफ x2 माइनस x1 होल स्क्वायर, क्योंकि मैं यहाँ पे वैल्यू पुट कर चुकी हूँ y1 इज इक्वल टू y2, वो हमारा क्या बना देगा, ज़ीरो बना देगा। ज़ीरो का स्क्वायर क्या होता है, ज़ीरो। अब अगेन स्क्वायर से स्क्वायर रूट कैंसिल होगी तो हमारा आंसर आ जाएगा x2 माइनस x1, बट अगेन रिपीटिंग द सेम पॉइंट दैट डिस्टेंस कैन नॉट बी नेगेटिव, सो जस्ट टू मेक इट पॉजिटिव वी विल टेक द मॉड वैल्यू, बिकॉज मॉडुलस फंक्शन क्या करता है, इट ऑलवेज गिव्स द आंसर इन पॉजिटिव फॉर्म। अभी क्योंकि डिस्टेंस है तो आप यहाँ पे यूनिट्स लिख सकते हो, सो दिस इज़ आवर
required answer. Please note down. Students, let's move on to question number 4. The question number 4 is, find a point on the x-axis which is equidistant from the point 7,6 and 3,4. So first of all, try to understand the question. This is our question number 4. Find a point on the x-axis. So यहाँ पे अगर मैं rough diagram बनाऊँ, यहाँ पे ये मेरा y-axis, ये मेरा x dash, ये मेरा y dash and ये मेरा x dash and it is going to be origin. तो अगर मैं कोई पॉइंट लूँ 7,6 means x की वैल्यू 7 है और y की वैल्यू 6 है. मैं जस्ट रफ स्केच ले रही हूँ क्योंकि इसका हार्डली मैटर, कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है. तो मैं मान लेती हूँ ये पॉइंट है 7,6 और दूसरा पॉइंट है 3,4 means x की वैल्यू 3 कहीं यहाँ आने वाली है और y की वैल्यू 4 है. तो ये मेरा बी पॉइंट है 3,4. तो हमें इस x पॉइंट पे कहीं पे भी हमने एक पॉइंट फाइंड आउट करना है. सपोज कर लेते ये P पॉइंट है, सच दैट इस P पॉइंट का डिस्टेंस A से और इस P पॉइंट का डिस्टेंस B से क्या आने वाला है, इक्वल. ऐसा क्वेश्चन में बोला हुआ है कि PA इज इक्वल टू PB आएगा. यहाँ पे आपको क्या करना है, P के कोऑर्डिनेट फाइंड आउट करने हैं और कंडीशन दे रखी है कि ये P पॉइंट कहाँ पे लाई करेगा, x एक्सिस पे. अब आपको पता है अगर P पॉइंट x एक्सिस पे लाई करेगा तो क्या होता है, x एक्सिस पे, x एक्सिस पे y कोऑर्डिनेट क्या होता है, 0. सो अगर मैं P लूँगी तो यहाँ पे x ही कोई ना कोई वैल्यू होगी, बट डेफिनेटली y इज गोइंग टू बी 0 बिकॉज इट इज़ लाइंग ऑन x एक्सिस. x एक्सिस पे जितने भी पॉइंट लाई करते हैं वहाँ पे y की वैल्यू क्या होती है, 0. क्योंकि आप देख सकते हैं y एक्सिस के सामने यहाँ पे y की वैल्यू क्या हो रही है, 0 हो रही है. चाहे आप 1 पे चेक कर लो, 0, 2 पे चेक कर लो, 0, 3 पे चेक कर लो, 4 पे कर लो, तो कोई भी वैल्यू x की, x एक्सिस पे सब पे y की वैल्यू क्या होती है, 0 होती है. तो हम यहाँ पे हम यही अज्यूम करेंगे, लेट कर लेंगे पॉइंट P ऑन x एक्सिस, ऑन x एक्सिस B x कॉमा 0. आप कुछ भी सपोज कर सकते हैं, x कॉमा 0 की जगह आप a कॉमा 0 भी अज्यूम कर सकते हैं. अब हमें यहाँ पे दे रखा है विच इज़ इक्वल डिस्टेंट. तो इस P पॉइंट का डिस्टेंस A से और इस P पॉइंट का डिस्टेंस B से क्या दे रखा हमें, इक्वल. तो गिवन क्वेश्चन के अकॉर्डिंग PA किसके इक्वल दे रखा है, PB के इक्वल दे रखा है. तो बस आपने PA क्या है, डिस्टेंस है, तो आप क्या लगाओगे, डिस्टेंस फॉर्मूला. सो P का A से डिस्टेंस निकालेंगे तो क्या आएगा, x माइनस 7 होल स्क्वायर प्लस 0 माइनस 6 होल स्क्वायर यूजिंग द फॉर्मूला x2 माइनस x1 का होल स्क्वायर प्लस y2 माइनस y1 का होल स्क्वायर. यहाँ पे एक चीज़ ध्यान रखनी है कि आप x2 और x1 को इंटरचेंज कर सकते हो, हार्डली मैटर. ऐसा ज़रूरी नहीं, कई बच्चे इसको समझ नहीं पाते कि ये इसको x1 y1 लिए, इसको x2 y2 लिया है. डजेंट मैटर, आप इसको भी x2 y2 और इसको x1 y1 ले सकते हो, आपका डिस्टेंस तब भी सेम ही आने वाला है क्योंकि वो होल स्क्वायर है ना, वो नेगेटिव को भी क्या बना देगा, पॉजिटिव. तो यहाँ से लोगे या वहाँ से लोगे तो दोनों केसेस में आंसर आपका सेम आएगा. ऐसा कुछ नहीं है कि आपको यहीं से लेना. तो ऐसे ही हम PB निकाल लेते हैं. सो PB के लिए हम क्या लेंगे, x माइनस 3 का होल स्क्वायर प्लस 0 माइनस 4 का होल स्क्वायर. अब आपको पता है कि हमारी दोनों साइड पे क्या इंक्लूड हो रहा है, स्क्वायर रूट. एंड वी आर नॉट एबल टू सॉल्व अवर क्वेश्चन अंटिल एंड अनलेस वी विल रिमूव दिस स्क्वायर रूट. सो हाउ टू रिमूव द स्क्वायर रूट, वी विल डू स्क्वायरिंग ऑन बोथ साइड. सो स्क्वायरिंग बोथ साइड, स्क्वायरिंग बोथ साइड, x माइनस 7 होल स्क्वायर प्लस माइनस 6 का स्क्वायर क्या हो जाएगा, 36 इज इक्वल टू x माइनस 3 का होल स्क्वायर एंड माइनस 4 का स्क्वायर क्या हो जाएगा, 16. नाउ वी जस्ट हैव टू सिंप्लीफाई दिस इक्वेशन, सिंप्लीफाइंग बाय यूजिंग द फॉर्मूला a माइनस b होल स्क्वायर. सो इसका फॉर्मूला क्या होता है, a स्क्वायर प्लस b स्क्वायर करेंगे, दैट मीन्स 7 स्क्वायर इज इक्वल टू 49 माइनस 2ab, 2 इंटू एक्स इज 2x, 2x इंटू 14 इज 14x, तो ये हमारा आ जाएगा 14x. इसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे भी हम दोबारा से वही फॉर्मूला, वही आइडेंटिटी यूज़ करेंगे a माइनस बी होल स्क्वायर की. इट इज़ गोइंग टू बी a स्क्वायर प्लस b स्क्वायर, दैट मीन्स 3 स्क्वायर इज इक्वल टू 9 माइनस 2ab, 2 इंटू एक्स 2x, 2x इंटू 3 इज 6x प्लस 16.
अब आप यहाँ पे नोटिस कर रहे हैं एक्स स्क्वायर भी पॉजिटिव है और यहाँ पे भी एक्स स्क्वायर पॉजिटिव है। अगर आप इस एक्स स्क्वायर को लेफ्ट साइड पे शिफ्ट करते हो तो ये नेगेटिव बन जाएगा, जो कि एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर क्या हो जाएगा, कैंसिल। तो आप डायरेक्टली कैंसिल कर दीजिए, ये एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर क्या हो जाएगा, कैंसिल। इसके बाद देखो कोई और टर्म आपकी कैंसिल हो रही है, कोई और नहीं हो रही है टर्म। तो 49 प्लस 36 कितना होता है आपका 85 माइनस 14x इज इक्वल टू 16 प्लस 9 इज 25 माइनस 6x। अब आपने क्या करना है, x वाले वेरिएबल मीन्स लाइक वेरिएबल्स को इकट्ठे करना है। तो ये 25 के आगे पॉजिटिव साइन है, व्हेन वी विल शिफ्ट इट टू द लेफ्ट हैंड साइड इट विल बिकम नेगेटिव एंड माइनस 14x इज हेयर नेगेटिव, सो व्हेन वी विल शिफ्ट इट टू द राइट हैंड साइड इट विल बिकम पॉजिटिव। तो यहाँ से 85 में से 25 सब्ट्रैक्ट करेंगे कितना आ जाएगा 60, और 14 में से 6 का कितना बचेगा 8। सो यहाँ से x की वैल्यू आ जाएगी 60 अपॉन 8 विच इज़ गोइंग टू बी, इसको हम कैंसिल कर सकते हैं 4 के टेबल से, 4 के टेबल पे कैंसिल करेंगे तो कितना आ जाएगा 15/2। सो x की वैल्यू हमारी 15/2 आ गई, दैट मीन्स 7.5। तो यानी कि ये जो P पॉइंट है ये 7.5.0 है। तो देयरफॉर यहाँ पे हमें यही निकालना था पॉइंट ऑन x एक्सिस, तो देयरफॉर पॉइंट P ऑन x एक्सिस विल बी 15/2 और यू कैन राइट डाउन 7.5.0 और 7.5.0। सो आपको समझ आ गया होगा, जब भी आपको ऐसा क्वेश्चन आ जाए जहाँ पे आपका पॉइंट x एक्सिस पे लाई कर रहा है तो बस याद रखना है x एक्सिस पे है तो y0 और अगर y एक्सिस पे है तो x0, मींस ये रिवर्स होते हैं, प्लीज़ नोट डाउन। सो स्टूडेंट्स आई होप सो दैट यू हैव अंडरस्टूड द फर्स्ट 4 क्वेश्चन ऑफ दिस एक्सरसाइज। मूविंग ऑन टू क्वेश्चन नंबर 5, द क्वेश्चन इज फाइंड द स्लोप ऑफ ए लाइन। अब यहाँ पे हमें क्या फाइंड आउट करनी है, स्लोप ऑफ ए लाइन। इफ़ यू हैव स्टिल नॉट सीन द इंट्रोडक्शन ऑफ व्हाट इज स्लोप ऑफ ए लाइन देन यू कैन सी माय प्रीवियस वीडियो रिगार्डिंग दिस टॉपिक। सो स्लोप ऑफ लाइन विच पासिस थ्रू द ओरिजिन, ये जो लाइन है जिसका हमें स्लोप फाइंड आउट करना है उसका एक पॉइंट मीन्स हमें ओरिजिन दे रखा है, एक पॉइंट हमें ओरिजिन दे रखा है और दूसरे पॉइंट के बारे में बताया है, एंड द मिड पॉइंट ऑफ द लाइन सेगमेंट ज्वाइनिंग द पॉइंट्स B0-4 एंड B8-0। सो मैंने यहाँ पे एक रफ डायग्राम बना लिया है, आपको इतनी एक्चुअल मेजरमेंट लेके नहीं बनाना है, बट जस्ट टू मेक यू श्योर दैट व्हाट आर द रियल एक्चुअल अरेंजमेंट्स ऑफ द पॉइंट्स। सो आई हैव जस्ट ड्रॉन हेयर, पी इज द पॉइंट, सॉरी ये पी और वो बी है तो कुछ फर्क नहीं पड़ता, पॉइंट तो यहाँ पे हमें 0 दे रखा है और ये बी दे रखा है। सो पी पॉइंट है मेरा 0-4, एक्स की वैल्यू 0 है, वाई की वैल्यू -4 है, ये रहा मेरा पॉइंट, और बी पॉइंट है 8.0 जहाँ पे एक्स की वैल्यू 8 है और वाई की वैल्यू क्या है 0 है। अब इसका मिड पॉइंट मान लेती हूँ, ये मेरा मिड पॉइंट है, इसको सी ले लेते हैं, इसी को सी ले लेते हैं, ये मेरा मिड पॉइंट है सी। तो मिड पॉइंट आप निकाल सकते हो मिड पॉइंट थ्योरम से, मिड पॉइंट फॉर्मूला से। अब मुझे इस एसी लाइन की स्लोप निकालनी है। आपको पता है स्लोप निकालने के मैंने आपको 2 मेथड्स बताया, आइदर यू नो द फॉर्मूला विच द लाइन इज मेकिंग विद द पॉजिटिव डायरेक्शन ऑफ एक्स एक्सिस, दैट मीन्स आपको थीटा पता होना चाहिए जो इस एंगल के साथ बन रहा है, थीटा हम किसी केस में नहीं फाइंड आउट कर सकते। तो दूसरा हमारे पास क्या मेथड पड़ता है, स्लोप बाय यूजिंग 2-पॉइंट फॉर्म। 2 पॉइंट अगर हम पता चल जाए जहाँ से हमारी लाइन पास कर रही है तो उससे हम स्लोप फाइंड आउट कर सकते हैं बाय यूजिंग द फॉर्मूला y2-y1/x2-x1। सो यहाँ पे हमें 2 पॉइंट की बजाय 1 पॉइंट तो गिवन है और दूसरे के बारे में इंस्ट्रक्शन दे रखी है कि दिस इज द मिड पॉइंट। तो बहुत ईजिली है, हम यहाँ पे मान लेंगे कि लेट सी इज द मिड पॉइंट ऑफ दिस लाइन PB। सो इसका सॉल्यूशन नंबर 5 कर रहे हैं हम। तो यहाँ पे अगर मुझे कोऑर्डिनेट्स ऑफ C फाइंड आउट करने हैं, कोऑर्डिनेट्स ऑफ C फाइंड आउट करने हैं तो C के लिए हमारे पास फॉर्मूला होता है, मिड पॉइंट फॉर्मूला क्या होता है, x1+x2/2, y1+y2/2। मिड पॉइंट जैसा का नेम से पता चल रहा है, आपको फॉर्मूला लर्न करने की ज़रूरत नहीं है, जस्ट x कोऑर्डिनेट को दोनों को प्लस करो और उसका हाफ कर दो, सिमिलरली y कोऑर्डिनेट को प्लस करो और उसका हाफ कर दो। तो इन दोनों पॉइंट्स के x कोऑर्डिनेट क्या हैं, 0 एंड 8,
इन दोनों को प्लस करेंगे उसका हाफ, और फिर y कोऑर्डिनेट को ऐड करेंगे दैट इज़ माइनस फोर प्लस ज़ीरो अपॉन टू। सो यहाँ फॉर्मूला लिख सकते हो बाय मिड पॉइंट फॉर्मूला एक्स वन प्लस एक्स टू बाय टू कॉमा वाई वन प्लस वाई टू बाय टू। सो ये हमारे पास मिड पॉइंट फॉर्मूला होता है, इसको हमने यूज़ करा है। तो यहाँ से कोऑर्डिनेट्स ऑफ सी 8 बाय टू क्या आ जाएगा 4, और माइनस 4 बाय टू क्या आ जाएगा माइनस 2। सो यानी कि जो सी पॉइंट है इसका कोऑर्डिनेट, वैसे मेरा डायग्राम के अकॉर्डिंग भी बिल्कुल एग्जैक्ट यही आ रहा है 4, -2। आप देख सकते हो सी के सामने जो एक्स की वैल्यू आ रही है वो 4 आ रही है और वाई की वैल्यू -2 आ रही है। बट नो डाउट आपको लोकेट करके नहीं चेक करना है, बल्कि आप फॉर्मूला से फाइंड आउट करोगे डायरेक्ट। तो अब आपको पता है कि ये जो एसी लाइंस हैं वो एक्चुअल में ओरिजिन से पास कर रही है और सी पॉइंट से पास कर रही है। तो हमारे पास दो पॉइंट मिल चुके हैं, तो अब हमें सिर्फ क्या लगाना है, स्लोप का फॉर्मूला लगाना है। नाउ लाइन एसी इज पासिंग थ्रू, कौन से टू पॉइंट से पास कर रही है ये? एक तो आपको ओरिजिन गिवन है, ओरिजिन दैट मीन्स जहाँ पे एक्स और वाई ज़ीरो होते हैं दोनों के दोनों, और दूसरा हमने अभी अभी सी कोऑर्डिनेट फाइंड आउट किया है वो क्या है 4, -2। तो देयरफॉर स्लोप ऑफ एसी इज इक्वल टू क्या हो जाएगा फॉर्मूला, सपोज कर लेते हैं ये हमारा एक्स वन वाई वन है और ये हमारा एक्स टू वाई टू है। तो आपके पास फॉर्मूला होता है स्लोप का, स्लोप निकालने का क्या फॉर्मूला होता है, वाई टू माइनस वाई वन अपॉन एक्स टू माइनस एक्स वन, यही फॉर्मूला होता है ना। मैंने आपकी इसकी डेरिवेशन भी मैंने अपनी पिछली वीडियो में करवाई हुई है, तो आप इसको समझ सकते हैं कि फॉर्मूला एक्चुअल में हमारा कहाँ से डिराइव होके आया है। यू डोंट नीड टू लर्न एनीथिंग, बट यू हैव टू अंडरस्टैंड द बेसिक कॉन्सेप्ट हाउ दिस फॉर्मूला हैज़ बीन डिराइव्ड। सो अभी मैं वो एक्सप्लेन कर चुकी हूँ, तो हम इसको सीधा यूज़ करेंगे। सो -2, -0 अपॉन 4, -0। सो -2 अपॉन 4 विच इज़ इक्वल टू -1/2। तो ये हमारे पास स्लोप आ चुका है इस लाइन का, बहुत ही ईजी था। तो बस याद रखना है आपको, जब भी आपको स्लोप फाइंड आउट करना हो आपको सिर्फ क्या चीज़ें चाहिए, आइदर यू हैव द एंगल थीटा विच द लाइन इज मेकिंग विद द पॉजिटिव डायरेक्शन ऑफ एक्स एक्सिस, और यू हैव द टू पॉइंट्स थ्रू विच दैट लाइन इज पासिंग। या तो आपके पास थीटा गिवन हो जो एक्स एक्सिस के साथ बन रहा है, या फिर वो लाइन पर्टिकुलर किन दो पॉइंट से पास कर रही है वो पता होना चाहिए। तो आप ये फॉर्मूला लगा के फाइंड आउट कर सकते हैं, प्लीज नोट डाउन। स्टूडेंट्स लेट्स मूव ऑन टू क्वेश्चन नंबर 6। द क्वेश्चन नंबर 6 इज विदाउट यूजिंग पाइथागोरस थ्योरम शो दैट द पॉइंट्स 4, 4, 3, 5 and -1, -1 आर द वर्टिसेस ऑफ ए राइट एंगल ट्रायंगल। यहाँ पे आपको 3 वर्टेक्स दे रखे हैं एंड इन द 10th स्टैंडर्ड यू हैव डन हाउ टू प्रूव दीज 3 वर्टिसेस आर द वर्टिसेस ऑफ ए राइट एंगल ट्राइंगल बाई यूजिंग डिस्टेंस फॉर्मूला। डिस्टेंस फॉर्मूला को यूज़ करके आपने तीनों का डिस्टेंस निकाल के और पाइथागोरस थ्योरम चेक की होगी, एंड इफ दीज पॉइंट्स आर सेटिस्फाइंग द पाइथागोरस थ्योरम देन डेफिनेटली दीज आर द पॉइंट्स ऑफ ए राइट एंगल ट्राइंगल। बट हेयर इट इज़ मैंशन दैट यू हैव टू विदाउट यूजिंग पाइथागोरस थ्योरम, आपको पाइथागोरस थ्योरम नहीं यूज़ करनी है, तब हम इस ट्राइंगल को कैसे बता देंगे कि हमारा राइट एंगल ट्राइंगल है। तो देखिए यहाँ पे मैंने एक रफ स्केच बनाया है, आपको एग्जाम में बिल्कुल भी इस तरह से बनाने की जरूरत नहीं है, यू कैन डायरेक्टली ड्रॉ ABC लाइक दिस। तो मैं आपको जस्ट बता रही हूँ यहाँ पे, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे हमने इसको ड्रॉ कर लिया है, ये मेरा ए कोऑर्डिनेट है 4, 4 जहाँ पे एक्स की वैल्यू 4, वाई की वैल्यू 4 है, बी की वैल्यू है 3, 5, इसी ऑर्डर में लिया है जिस ऑर्डर में मुझे पॉइंट्स दे रखे हैं, और सी पॉइंट है मेरा -1, -1 ये रहा। इन तीनों को ज्वाइन करेंगे तो आपको वैसे भी थोड़ा आइडिया से दिख ही रहा है डायग्राम में कि एंगल बी पे ही हमारा 90° बन रहा है, लेकिन ऐसे नहीं बताना है कि एंगल बी पे हमें दिख रहा है तो ये हमारा राइट एंगल ट्राइंगल है। हाउ टू प्रूव दिस लेट्स सी। तो मैंने आपको कल यहाँ पे जब इसकी इंट्रोडक्शन दी थी तो मैंने कहा था कि जब लाइंस पैरेलल होती हैं या फिर लाइंस परपेंडिकुलर होती है तो दोनों के स्लोप के बीच में क्या रिलेशन होता है। यस दैट्स द ट्रिक वी आर गोइंग टू यूज दैट
We will prove that the slope of the product, the slope of the line AB multiplied by the slope of the line BC is going to be minus one. है ना, आपको मैंने बताया था अगर दो lines perpendicular होती है तो दोनों के slope का product क्या आता है, minus one आता है ना. तो बहुत ही easy है, यहाँ पर देख लीजिए. पहले मैं slope of line AB निकालूंगी, तो slope of line AB जहाँ पे A coordinate क्या है मेरा 4 4 और B कोऑर्डिनेट क्या है मेरा 3 5. तो इसको सपोज कर लेते हैं x1 y1 और ये है मेरा x2 y2. सबको पता है स्लोप मेरा m होता है. यहाँ पे स्लोप m1 को रिप्रेजेंट कर देती हूँ. मैं इसको m1 ले लूँगी AB का स्लोप और m2 क्या ले लूँगी BC का स्लोप. तो पहले मैं AB के स्लोप को m1 से रिप्रेजेंट कर रही हूँ. तो यहाँ पे फॉर्मूला लगाएंगे y2 - y1 / x2 - x1. इस फॉर्मूले को अप्लाई करेंगे तो ये मेरा y2 है, ये मेरा y1 है. तो 5 - 4 / 3 - 4. सो यह आ जाएगा 1 - -1. तो क्या आंसर आ गया, -1. इसी तरह से हम स्लोप ऑफ लाइन क्या निकाल लेंगे, अब BC का निकाल लेंगे स्लोप. तो स्लोप ऑफ लाइन B कोऑर्डिनेट क्या है यहाँ पे मेरे पास 3 5 और C कोऑर्डिनेट क्या है हमारा, यहाँ पे एंड डाल लीजिए, C कोऑर्डिनेट मेरा क्या है -1 -1. अब यहाँ से मुझे इसका स्लोप निकालना है तो मैं m2 मान लेती हूँ. फिर से इसको प्रॉब्लम हो रही है तो यहाँ पे x1 y1 लिख लीजिए और यहाँ पे x2 y2 लिख लेंगे आप. तो अगेन यूजिंग द सेम फॉर्मूला y2 - y1 यानी कि -1 - 5 / -1 - 3. सो -1 - 5 क्या आएगा -6 और -1 - 4 क्या आएगा -4. सो यहाँ पे -6 / -4 आ गया, ये क्या आपका आ गया 3/2. तो अभी आपको पता है यहाँ पे, सॉरी यहाँ पे एंगल आपका यहाँ पे बनेगा 90 डिग्री, क्योंकि आपको पता है अगर आप इन दोनों को प्रोडक्ट करोगे तो आपका यहाँ पे मल्टीप्लाई करके -1 आने वाला नहीं है. जब आपको ऐसा पता चल जाए एग्जाम में, आपने दोनों का स्लोप निकाल लिया, अब आपको खुद ही देखने से पता चल रहा है कि जब आप इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तो -1 नहीं आएगा, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है. आप थर्ड का स्लोप निकाल लीजिए, जो आपकी थर्ड साइड बच गई है. थर्ड साइड कौन सी बची है, AC. अब हम इसका स्लोप फाइंड आउट कर लेंगे. तो आपको एग्ज़ाम में, या तो मैंने डायग्राम बना रखा है जिसमें आपको देख के थोड़ा आइडिया हो रहा है, लेकिन अगर एग्ज़ाम में आपको नहीं पता, आपने रफ स्केच बनाया, तो आपको कोई भी आइडिया नहीं होने वाला कि 90 डिग्री एंगल सी पे बनेगा, बी पे बनेगा या ए पे बनेगा. तो बेटर है आप तीनों लाइन्स का स्लोप निकाल लीजिए. उसमें से अगर किसी टू लाइन्स का स्लोप का प्रोडक्ट -1 आता है तो वहाँ से आपका चेक हो जाएगा. तो अभी चेक कर लेते हैं. यहाँ पर ए पॉइंट है हमारा 4 4 एंड जो थर्ड कोऑर्डिनेट है वो क्या है मेरा -1 - 1. तो इसको मैं थर्ड स्लोप को मान लेती हूँ m3. तो डायरेक्ट फॉर्मूला यूज़ करते हैं y2 - y1. तो यहाँ पे आ जाएगा -1 - 4 / -1 - 4. ये क्या आ जाएगा, -1 - 4 क्या होता है -5 / -5. ये क्या आ जाएगा हमारा 1 आ जाएगा. तो यहाँ से आप देख सकते हो कि दोनों का स्लोप यहाँ से करके हमारा सॉल्व करके 1 आ गया है. अब आप खुद आइडिया लगाइए किन दोनों स्लोप को मल्टीप्लाई करोगे कि आपका आंसर -1 आ जाए, क्योंकि आपको पता है कि दो लाइंस का परपेंडिकुलर होती है इफ़ द स्लोप प्रोडक्ट ऑफ देयर स्लोप इज इक्वल टू -1. तो इसको और इसको मल्टीप्लाई करके तो -1 नहीं आने वाला, इसको और इसको करके भी नहीं आने वाला. तो अल्टीमेटली कौन सा केस बचा हमारा, व्हेन वी विल मल्टीप्लाई द स्लोप ऑफ लाइन AB बाय द स्लोप ऑफ लाइन AC. दोनों में कॉमन पॉइंट है A, दैट मीन्स हमारा A एंगल ही 90 डिग्री का है. क्लियर है? तो यहाँ पे लिख लेंगे एज m1 / m3 यानी कि स्लोप m1 और m3 का प्रोडक्ट अगर हम करें 1 - -1 क्या आ रहा है हमारा -1. तो यानी कि हमारा जो लाइन AB है वो परपेंडिकुलर है AC पे. तो दिस इम्प्लाइज एंगल A इज 90 डिग्री, और आपको पता है कि राइट एंगल ट्राइंगल में क्या होता है, एक एंगल 90 डिग्री का होता है. तो हमारा ये प्रूव हो चुका है कि ये हमारा क्या है, राइट एंगल ट्राइंगल, हैंस प्रूव्ड. तो हमने बहुत ही सिंपल सा कॉन्सेप्ट सिर्फ स्लोप यूज़ करके प्रूव कर दिया है कि हमारा राइट एंगल ट्राइंगल है या नहीं है. प्लीज़ नोट डाउन स्टूडेंट्स, मूविंग ऑन टू नेक्स्ट क्वेश्चन, दैट इज क्वेश्चन नंबर 7. फाइंड द स्लोप ऑफ ए लाइन विच मेक्स एन एंगल ऑफ 30 डिग्री विद द पॉजिटिव डायरेक्शन ऑफ y एक्सिस
मेजर्ड एंटी क्लॉकवाइज। तो सबसे पहले हम इस डायग्राम को समझ लेते हैं। इस क्वेश्चन में हमें क्या बोला हुआ है, इस क्वेश्चन में हमें बोला हुआ है कि एक लाइन है, वो लाइन क्या है, 30 डिग्री एंगल बना रही है इन दी पॉजिटिव डायरेक्शन ऑफ एक्स वाई एक्सिस मेजर्ड एंटी क्लॉकवाइज। तो यहाँ पे ये जो लाइन है, देखिए ध्यान से, ये लाइन एंटी क्लॉकवाइज, देखिए क्लॉकवाइज, सॉरी, इस साइड से ये हमारा इस साइड क्लॉक हमारी ऐसे चलती है, ये हमारा पॉजिटिव वाई एक्सिस है। तो वाई एक्सिस के अलॉन्ग पॉजिटिव डायरेक्शन में अगर हम एंगल मेजर करेंगे तो ये एंगल हमें कितना दे रखा है, 30 डिग्री। यहीं पे आप ध्यान से पढ़ लीजिए, पॉजिटिव डायरेक्शन ऑफ वाई एक्सिस। नीचे से आपको पता है वाई की नेगेटिव डायरेक्शन होती है, अगर पॉजिटिव देखेंगे तो ऊपर वाले डायरेक्शन से एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, तो ये ऐसे यहाँ से ऐसे एंगल रोटेट करके अगर एंगल मेजर करते हैं तो दिस एंगल इज 30 डिग्री। नाउ वी हैव टू फाइंड आउट द स्लोप ऑफ द लाइन। तो आपको पता है स्लोप ऑफ लाइन इज गिवन बाय टेन थीटा, जहाँ पे थीटा है दैट शुड बी द एंगल विच द लाइन इज मेकिंग विद द पॉजिटिव डायरेक्शन ऑफ एक्स एक्सिस मेजरिंग एंटी क्लॉकवाइज। ये हमारी x की पॉजिटिव डायरेक्शन है, पॉजिटिव डायरेक्शन से एंटी क्लॉकवाइज ये एंगल अगर हमें पता चल जाए, ये एंगल, तो हम क्या है यहाँ पे इसका स्लोप फाइंड आउट कर सकते हैं बाय यूजिंग द फॉर्मूला टेन थीटा। तो हमें बस थीटा फाइंड आउट करना है, और सबको पता है कि ये एंगल क्या है हमारा, 90 डिग्री है। तो यहाँ पे अगर ये 90 डिग्री है, ध्यान से सोचो, ये 30 डिग्री है, तो 90 प्लस 30 कितना हो जाएगा, 120, सिंपल सी बात है। तो ये जो पूरा एंगल है वो कितना है, इतना 30 डिग्री है और यहाँ पे 90 डिग्री है, तो ये थीटा किसके इक्वल हो जाएगा, 90 प्लस 30 दैट मींस 120। तो यहाँ पे ध्यान रखेंगे कि ये जो लाइन है वो क्या एंगल बना रही है, 120 डिग्री बना रही है। तो यहाँ पे लिख लेंगे लेट लाइन ए बी, मान लेते हैं लाइन ए बी, क्योंकि हमें क्वेश्चन में मेंशन नहीं है ए बी, तो हमने खुद अज्यूम किया है, ए बी मेक्स एंगल, द लाइन ए बी मेक्स एंगल 30 डिग्री विद द पॉजिटिव डायरेक्शन ऑफ वाई एक्सिस, पॉजिटिव डायरेक्शन ऑफ वाई एक्सिस। Now this line is making angle 30 degree, so therefore the angle that is making with the positive direction of x axis, that is theta, is equal to 90 plus 30. So the angle which line is making with positive direction ऑफ एक्स एक्सिस, तो ये जो एक्स एक्सिस की पॉजिटिव डायरेक्शन में जो हमारा थीटा बन रहा है वो एक्चुअल में किसके इक्वल हो जाएगा, 90 डिग्री प्लस थीटा, दैट मीन्स 30 डिग्री। तो 90 में हम ये एक्स्ट्रा 30 डिग्री ऐड कर देंगे तो ये हमारा पूरा थीटा बन जाएगा, और ये थीटा हमारा कितना हो जाएगा, 120 डिग्री। तो यहाँ से स्लोप का फॉर्मूला होता है, स्लोप को हम पूरे क्वेश्चन में, पूरे चैप्टर में स्मॉल m से रिप्रेजेंट करेंगे। और आपको पता है अभी मैंने पिछले क्वेश्चन में डिस्कस किया, वहाँ पे हमने स्लोप फाइंड आउट किया था टू पॉइंट्स जब हमें मेंशन दे रखे हो, और यहाँ पे हमें स्लोप के लिए टू पॉइंट्स ना देके हमें यहाँ पे एंगल के बारे में इंफॉर्मेशन दे रखी है। तो डेफिनेटली वी आर गोइंग टू यूज़ द फॉर्मूला फॉर द slope, we are going to use the formula of theta, that is tan theta, to find out the slope. So ये क्या हो जाएगा, tangent theta, that means tangent 120 degree. अब आप सबको पता है कि इस tangent theta को 120 degree को आप दो तरीके से लिख सकते हो, या तो कोई student 90 plus 30 भी लिख सकता है, और या फिर कोई student इसको 180 minus 60 भी लिख सकता है, आपकी मर्जी है ना, आप इसमें से कोई भी फॉर्म में लिख सकते हो। 90 प्लस 30 भी 120 डिग्री होगा, 180 माइनस 60 भी 120 डिग्री होगा, लेकिन दोनों के लिए रूल्स जब लगेंगे या आपके चैप्टर 3 के लगेंगे तो सबको तो पता है 90 पे हमारा एंगल क्या होता है, चेंज होता है, तो 10 किस में चेंज हो जाएगा, कॉट में, सो कॉट थीटा हो जाएगा। आपको पता है 90 डिग्री में साइन किस पे चेंज होता है, कॉस में, 10 किस में चेंज होता है, कोटेंजेंट में, और सेकेंड किस में चेंज होता है, कोसेकेंड में, इस तरह से ये अपने रिवर्स पे भी चेंज होते हैं, और 180 डिग्री और 360 डिग्री पे नो चेंज। ये सारे चैप्टर नंबर 3 के कॉन्सेप्ट्स है, ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस, आई होप सो दैट यू हैव रीड दैट चैप्टर।
सो वहाँ से हम उस कॉन्सेप्ट को यूज़ करेंगे। और हमें ध्यान देखना होता है कि ये जो एंगल है हमारा किस क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है। सो दिस एंगल विल लाई इन द सेकेंड क्वाड्रेंट एंड आफ्टर स्कूल टू कॉलेज रूल, स्कूल मीन्स एस, तो एस हमारा यहाँ पे साइन थीटा और कोसिकेन थीटा हमारे इस क्वाड्रेंट में पॉजिटिव होते हैं, बाकी सारे के सारे ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस क्या होते हैं, नेगेटिव होते हैं। तो ये भी मेरा नेगेटिव वैल्यू देगा और ये भी मेरा नेगेटिव वैल्यू देगा, क्योंकि यहाँ 90 था इसलिए 10 कॉट में चेंज हो गया, लेकिन 180 और 360 पे नो चेंज, तो ये हमारा 10 का 10 ही रहेगा। तो इस तरह से मेरा ये आ चुका है। और आप सबको पता है कि कॉट 30 डिग्री की वैल्यू होती है स्क्वायर रूट 3, और 1060 की वैल्यू भी क्या होती है रूट 3। तो आप चाहे ये फॉर्मूला लगा लीजिए चाहे ये फॉर्मूला लगा लीजिए, आपका दोनों के ही केसेस में फॉर्मूला में आंसर जो है वो सेम आएगा। सो इस तरह से आप एंगल का यूज़ करके स्लोप फाइंड आउट कर सकते हैं। प्लीज़ नोट डाउन स्टूडेंट्स, टुडे वी हैव डन फर्स्ट 7 क्वेश्चंस ऑफ दिस एक्सरसाइज। आई होप सो दैट यू हैव अंडरस्टूड द कॉन्सेप्ट, आपको सारे क्वेश्चंस समझ आ गए होंगे, हाउ टू फाइंड आउट द स्लोप ऑफ ए लाइन एंड हाउ टू प्रूव ईच एंड एवरीथिंग बाय यूजिंग द स्लोप कॉन्सेप्ट। सो वी हैव डन फर्स्ट 7 क्वेश्चंस एंड देयर आर टोटल 14 क्वेश्चंस इन दिस एक्सरसाइज। सो द रिमेनिंग 7 क्वेश्चंस आई एम गोइंग टू डू इन माय नेक्स्ट वीडियो। आई होप सो दैट यू हैव लाइक माय वीडियो एंड यू हैव अंडरस्टूड द कॉन्सेप्ट। इफ यू लाइक माय वीडियो प्लीज डू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब माय चैनल। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग अलीशा मैथ्स क्लासेस। थैंक यू सो मच ऑल ऑफ यू।